लो जी भाई, अपनी बाइक को लेके आ गए भाई ठीक करवाने के लिए। कल एक्सीडेंट हो गया था, मैंने शॉर्ट वीडियो भी उसकी डाली थी, आपने देखा भी होगा भाई उसके यूट्यूब पे। एक बार बाइक दिखा देता हूँ भाई, बॉडी किट कौन सी डलवाऊँगा। बाइक देख लो पहले, बाइक कैसे कैसे डैमेज हुई है एक बार और दिखा देता हूँ आपको।